ये बात तो माननी पड़ेगी, इस भाई ने इसकी बहुत मदद की। अगर ये भाई नहीं होता तो जाने इसका क्या होता। ये है छोटा सा कंगारू बेबी जो अपनी जान पर खेलकर अपनी माँ से दूर हो गया था, तो ये भाई इसे बचा लाया। और देखो इसके बच्चे भी कितने अच्छे से खेल रहे हैं, किसी की जान बचाना ही सबसे अच्छा है। थैंक यू मेरे भाई, आपने इसकी जान बचाई। बड़ा क्यूट है ये तो भाई। बड़ी गर्मी पड़ रही है ना, रेड साइड वाला उतार दी है। उसमें चैन भी गजब है। कंगारू नहीं, बड़ा कंगारू है तो क्या लगेगी। दोनों अच्छे हैं, किसी की तारीफ करना ही बच्चों का काम है।